तो यार दोस्तों कैसे चल रहा है सब कुछ। मेरा नाम है लोकेश सिंह, आप लोग हो टेक मैकेनिक पे। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं थोड़ी सी कीबोर्ड्स के बारे में। तो अगर आपके मम्मी पापा ने भी आपको बचपन में कंप्यूटर दिलाया था जिसके साथ आया था एक स्टैंडर्ड कीबोर्ड और उस पे आप गेम खेलते थे, लेकिन फिर आपके मौसी चाचा बुआ ने आपको पैसे देना शुरू किया और आपके पास बहुत पैसा आ, फिर आपने खरीदा मैकेनिकल कीबोर्ड। तो तब आपको लगा कि यार ये कीबोर्ड तो सच में मेरे लिए भगवान ने बनाया कीबोर्ड गेमिंग के लिए। तो आज हम लोग इसी बारे में बात करेंगे कि कौन सा कीबोर्ड ज्यादा बढ़िया और किसके क्या फायदे और क्या नुकसान है। तो शुरू करते हैं। तो यार अगर हम मेम्ब्रेन कीबोर्ड की बात करें तो वहां पे बहुत सिंपल सा मैकेनिज्म है। दो प्लास्टिक के ढक्कन होते हैं, एक नीचे बेस होता है, उसका कोई मतलब नहीं होता, उसमें नीचे दो स्टैंड होते हैं बस। ऊपर वाला जो होता है उसमें आपकी सारी कीज सेटल्ड होती है, वो कीज आप बाहर नहीं निकल सकते, वो अंदर ही होती हैं। और उन कीज के नीचे होती है एक रबड़ की लेयर। उस लेयर पे जहां जहां पे की होनी चाहिए वहां वहां पे बम्प्स बने हुए होते हैं। जैसे ही आप उस बम्प को दबाओगे वो अपने आप ऊपर आ जाएगा। तभी तो जब भी आप की दबाते हो तो वो ऑटोमेटिकली ऊपर आ जाती है, वो उस बम्प की वजह से ही होता है। और जब आप की दबाते हो तो उस रबड़ की लेयर के नीचे तीन मेम्ब्रेन्स होती हैं। पहली मेम्ब्रेन जो कि आपका सिग्नल कैच करती है, दूसरी जिसमें होल्स होते हैं, और वो होल्स से वो जो की प्रेस है उसको वो थर्ड लेयर तक लेके जाती है, जिससे कि पूरा एक कंप्लीट सिग्नल बन जाता है और आपके कंप्यूटर को पता चल जाता है कि आपने कौन सी की दबाई है। तो ये बहुत ही सिंपल सा मैकेनिज्म है और इसमें बहुत सारे फायदे भी हैं कि मेम्ब्रेन कीबोर्ड सबसे पहली बात तो बहुत चीप आता है। आपको 150-200 रुपए में एक मेम्ब्रेन कीबोर्ड आराम से मिल जाएगा कहीं पे भी। दूसरी बात, ये बहुत ज्यादा पोर्टेबल है, आप इसको कहीं पे भी ले सकते हो, बिल्कुल भी भारी नहीं होता। तीसरी बात कि आप अगर वर्ड टाइपिंग वगैरह ऐसा कुछ कर रहे हो तो इसमें भी आपको कोई ज्यादा दिक्कत नहीं आती और ना ही आपको ज्यादा प्रेशर लगाना पड़ता है। वहीं पे अब हम बात करते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड की। मैकेनिकल कीबोर्ड में मेम्ब्रेन कीबोर्ड जैसा बिल्कुल भी कोई फंक्शन नहीं है। मैकेनिकल कीबोर्ड में हर एक की के नीचे एक अलग से स्विच होता है, और ये जो स्विचेस होते हैं इसमें खुद का एक लेवर होता है, खुद की एक स्प्रिंग होती है, और अगर हम आरजीबी कीबोर्ड की बात करें तो वहां पे खुद की एक एलईडी होती है। तो ये बहुत सारे वेरिएंट्स में आते हैं, जैसे चेरी एमएक्स, ब्राउन, ब्लू, ब्लैक और भी बहुत सारे। और अगर हम यहाँ पे बात करें तो इसमें जो टेक्टाइल फील होती है वो बहुत अच्छी होती है, क्योंकि जब आप इसमें की प्रेस करते हैं तो इसकी खुद ही एक लीवर स्प्रिंग है, तो आपको दबाते हो तो एक सही फीडबैक मिलता है और आपको पता चल जाता है कि की ठीक से दबी है या नहीं। दूसरी बात, इस पर टाइपिंग का मजा आ जाता है इंसान को, क्योंकि अगर हम मेम्ब्रेन कीबोर्ड की बात करें तो वहां पे टाइपिंग में ऐसा होता है कि यार मशी हो जाता है बहुत। अगर आपको एक की दबाई उसके साथ दूसरी दब गई तो आपको पता नहीं चलता। और मैकेनिकल कीबोर्ड में ऐसा होता है कि अगर आपने एक की दबाई तो दूसरी की नहीं दबती, क्योंकि मैकेनिकल कीबोर्ड में आपको एक की दबाने के लिए बहुत ज्यादा प्रेशर चाहिए और एक्सीडेंटली आप इतना प्रेशर नहीं लगा कि दूसरी की भी दब जाए। तो ये भी इसका एक फायदा है। और अगर हम गेमिंग की बात करें तो मैकेनिकल कीबोर्ड का बहुत ज्यादा फायदा है, क्योंकि मैकेनिकल कीबोर्ड में आप मल्टीपल बटन एक साथ दबा के सबका रेस्पॉन्स ले सकते हो। वहीं पे अगर हम मेम्ब्रेन कीबोर्ड की बात करें तो आपको मल्टीपल रेस्पॉन्स नहीं मिल पाता। तभी तो अगर आप गेमिंग कर रहे हैं, आप भाग भी रहे हैं, आप कूद भी रहे हैं, और वहीं पे अगर आपका कोई और कंट्रोल भी है जो कीबोर्ड से ही चलता है, तो आप उन सब स्विचेस को एक साथ दबाओगे तो भी आपको हर एक रेस्पॉन्स टाइम पे मिलेगा, बहुत कम लेटेंसी के साथ। तो वहां पे ये बहुत अच्छी बात हो जाती है। लेकिन मैकेनिकल कीबोर्ड का एक नुकसान है कि महंगा बहुत आता है। अगर हम नॉर्मल मैकेनिकल कीबोर्ड की बात करें तो वो करीब 1-2 हजार तक आ जाता है, और अगर हम बात करें चेरी एमएक्स ब्राउन की तो वो आता है 3-4 हजार तक। और अगर हम बात करें आरजीबी की, जिसमें आप 1.8 मिलियन कलर्स चेंज कर सकते हो, तो वहां पे बहुत ज्यादा पैसे पे करने पड़ सकते हैं आपको, करीब 5 या 6 हजार तक भी पे करने पड़ सकते हैं, और इनकी कोई लिमिट नहीं है, 18, 19, 20 हजार तक भी आते हैं। तो यार इनमें बहुत सारे फायदे भी तो हैं। आप इस मैकेनिकल कीबोर्ड की एक एक स्विच को निकाल के इनको इंटरचेंज भी कर सकते हो, और वहां पे क्लीनिंग की भी कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि हर एक स्विच निकल सकता है। वहीं पे मेम्ब्रेन कीबोर्ड में आप हर एक स्विच नहीं निकाल सकते, वहां पे वो पूरा ढक्कन बाहर आ जाएगा, क्योंकि उसमें ही सारे स्विचेस एम्बेडेड हैं। तो मैंने आपको बताया कि इनके क्या नुकसान है और क्या फायदे है, और आपको अब समझ में आ गया होगा कि आपके बजट में कौन सा अफोर्ड हो सकता है और आपको क्या क्या स्पेसिफिकेशन चाहिए अपने पर्टिकुलर टास्क के लिए। तो मुझे पूरी उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करो, मुझे सच में पता चलेगा कि आपने इस वीडियो को बहुत पसंद किया। अगर आपको पसंद नहीं आता, आप जानते हो क्या करना है, यहाँ पे टेक मैकेनिक का गोलस पे क्लिक कर सब्सक्राइब करो, यहाँ पे मेरे 2 बड़े वीडियोस उनको देखो। तब तक के लिए आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हो इंस्टाग्राम पे, लोकेंद्र सिंह भट्टी के नाम से मेरा अकाउंट है, और आप कमेंट में भी अपने सवाल या जवाब छोड़ सकते हो। कंप्यूटर बंद हो गया क्या? टाइम आउट हो गया। तब तक के लिए गुड बाय।